ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଲାମାନେ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ। ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ ପିଲାମାନେ ମୁଁ କହିଦେଇ ସାରେ କି ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନଟା ଆମର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ ଚାପ୍ଟରରେ ଆସୁଛି, ଏବଂ ଯେଉଁ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନଟା ଆମର ପଡ଼ୁଛି, ଯେଉଁ କାଲକୁଲସ୍ ପୋର୍ସନ ଆମେ କହୁଛନ୍ତି, କାଲକୁଲସ୍ ପୋର୍ସନ ଯେଉଁ ଡେରିଭେଟିଭ ଏବଂ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ ରହୁଛି, ସେ କାଲକୁଲେସ ପୋର୍ସନ ଯେଉଁ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନରେ ଆମକୁ ଯେଉଁ ଆସୁଛି ପିଲାମାନେ 20 ମାର୍କସ, 20 ମାର୍କସ ଯେଉଁ ଆମକୁ ଆସୁଛି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନରେ ପିଲାମାନେ, ପାଞ୍ଚଟା ୟୁନିଟ୍ ପ୍ରତ୍ୟେକ ୟୁନିଟ୍ରୁ 20 ମାର୍କସ ଲେଖା ଆସିଲେ 100 ମାର୍କସ। ତ ଯେଉଁ 20 ମାର୍କସ ପିଲାମାନେ ଆମର ଆସୁଛି, ତ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ ଭିତରେ ପିଲାମାନେ ଯାଉଛି, ଆମର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ ଭିତରେ ଯାଉଛି ଇଣ୍ଡେଫିନାଇଟ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ, ଡେଫିନାଇଟ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ, ଏରିଆ ବାଉଣ୍ଡେଡ୍ ପ୍ଲେନ୍ କର୍ଭ, ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ। ବୋଲେ ଏଇ ଚାରିଟା ଚାପ୍ଟରରୁ ଆମକୁ ପିଲାମାନେ 20 ମାର୍କସ ଆସୁଛି। ତ ଇଣ୍ଡେଫିନାଇଟ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନରେ ପିଲାମାନେ ଆମର 9A, B, C, D, E, F, G, H ଏତିକି ପିଲାମାନେ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଅଛି, ଏବଂ ଡେଫିନାଇଟ୍ରେ ମଧ୍ୟ ପିଲାମାନେ 3ଟା ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଅଛି। ଏରିଆ ବାଉଣ୍ଡରେ ପ୍ଲେନ୍ କରି ପିଲାମାନେ ଗୋଟିଏ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଅଛି, ଏବଂ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନରେ ପିଲାମାନେ 3ଟା ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଅଛି। ତ ଟୋଟାଲ ପିଲାମାନେ ଏଉଠୁ ଆମକୁ ପିଲାମାନେ ଟୋଟାଲ ଯଦି ଆମେ ପଢ଼ିବା, ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ 3ଟା ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ପଢ଼ିବା, ଏ 3ଟା ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ପିଲାମାନେ 15 ମାର୍କସ ପାଇଯିବା। 15 ମାର୍କସ ପ୍ରତ୍ୟେକ ବର୍ଷର କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଯେଉଁ ତମେ ଦେଖିବ, 15 ମାର୍କସ ପିଲାମାନେ, 4 ମାର୍କିଆ ହେଉଛି 2ଟା, ଏବଂ ଲଙ୍ଗ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ହେଉଛି ପିଲାମାନେ ଗୋଟିଏ, ଏବଂ 1 ମାର୍କିଆ ହେଉଛି ଗୋଟିଏ। ଛ ପିଲାମାନେ ଆମକୁ ଟୋଟାଲ ମିଳିଯିବ 15 ମାର୍କସ। ଆମେ ଏତକ ପାଠ ପଢ଼ିବା ଓନ୍ଲି ଫର 5 ମାର୍କସ। ତ ଅପ୍ସନାଲ ରହୁଛି, ଆ ସହିତ ମିଶିକି ରହୁଛି, କିନ୍ତୁ ଭେରି ଭେରି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଏବଂ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଚାପ୍ଟର ହେଉଛି ପିଲାମାନେ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ, ଯିଏ କମ୍ପ୍ଲିଟଲି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନର ମିନିମମ 70% ତମକୁ ପିଲାମାନେ ସପୋର୍ଟ କରିବ, 70% ସପୋର୍ଟ କରିବ। ଭେରି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଏବଂ ଇଜି ଚାପ୍ଟର ହେଉଛି ପିଲାମାନେ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ। ମୁଁ କହିରଖିବା ଚାହେଁ ଚାହେଁ କି ଭେରାଇଟି ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମକୁ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ଯେଉଁ ଭେରାଇଟି ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପିଲାମାନେ ସବୁ ପଚାରୁଛି, ମୁଁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ସେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରିଲେଟେଡ୍ ଗୁଡ଼ିକ ଡିସ୍କସନ୍ କରାଇଦେବି, ଏକ୍ସରସାଇଜ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରାଇଦେବି। ବିଟ୍ ଟୁ ବିଟ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆମର ଏଠି କରାଯିବ। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମକୁ ଜାଣିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ କି ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ ହେଉଛି କ'ଣ, ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍। ତ ଆମେ ପିଲାମାନେ ଅଲରେଡି ଇକ୍ୱେସନ୍ କ'ଣ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆଗରୁ, କ୍ଲାସ୍ 4-5ରୁ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଇକ୍ୱେସନ୍, ଯେଉଁଟାକୁ ସିମ୍ପଲି କହିଲେ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ସାଇନ୍ ଥିଲେ ଆମେ ତାକୁ ଗୋଟେ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବୋଲି କହିବା। ତ ସେଥିରେ ଭ୍ୟାରିଏବଲ୍ ଥିବ, କନଷ୍ଟାଣ୍ଟ ଥିବ, ଏବଂ କୌଣସି ଫର୍ମ ଥାଇପାରେ, ତ ତାକୁ ଆମେ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବୋଲି ପିଲାମାନେ କହିଥାଉ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ପଏଣ୍ଟ ହେଉଛି କି ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ଟା ହେଉଛି ଆମର କ'ଣ, ନା ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ ପିଲାମାନେ ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନ୍ରେ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଥିବ, ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଅର୍ଥ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ପିଲାମାନେ, ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ମାନେ ଡି ବାଇ ଡିଏକ୍ସ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଅଫ୍ କାହାର, ଯାହାର ଗୋଟେ ହଉ ମନେକର ୱାଇର, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଅଫ୍ ୱାଇ। ବେଳେବେଳେ ପିଲାମାନେ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ ମଧ୍ୟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରେ, ଡେରିଭେଟିଭ୍ ନ ପଚାରି ପଚାରିଥାଏ, ଫାଇଣ୍ଡ ଦ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଅଫ୍ ୱାଇ ହ୍ୱାୟାର ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏତିକି ଦେଇଥାଏ, ବା ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ କୋଏଫିସିଏଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଫଙ୍କସନ୍ ଦେଇଥାଏ। ଅର୍ଥ ଆମକୁ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ହିଁ କାଢ଼ିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ପିଲାମାନେ ଯେଉଁ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ କହିଲା, ତା ଅର୍ଥ ସେ ଇକ୍ୱେସନ୍ରେ ଡିୱାଇ ବାଇ ଡିଏକ୍ସ ଥିବ। ତା ମାନେ ପିଲାମାନେ କ'ଣ କହୁଛି, କହିଲା ଆନ୍ ଇକ୍ୱେସନ୍ ହୁଇଚ୍ ଇନଭଲ୍ଭସ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍। ପିଲାମାନେ ମୁଁ ତାକୁ ସର୍ଟରେ ଡିଇ ବୋଲି ପିଲାମାନେ ମୁଁ ଲେଖିଦେଉଛି ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ଟାକୁ, କହିଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ହୁଇଚ୍ ଇନଭଲ୍ଭସ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଇଜ୍ କଲ୍ଡ ଆଜ୍ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍। ତା ମାନେ ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନ୍ଟା ପିଲାମାନେ ଡେରିଭେଟିଭ୍ ଅକର୍ କରିଥିବ, ବା ଡିୱାଇ ବାଇ ଡିଏକ୍ସ ଅକର୍ କରିଥିବ, ତାକୁ ଆମେ ଡିଫରେନ୍ସିଆଲ ଇକ୍ୱେସନ୍ ବୋଲି କହିବା।
फॉर एग्जांपल पिले माने एग्जांपल लक्ष्य करो मु कहले dy by dx plus sin x is equal to 0 इज इट अ डिफरेंशियल इक्वेशन यस इट इज अ डिफरेंशियल इक्वेशन बिकॉज़ इट कंटेन्स dy by dx जो इक्वेशन टा हमर dy by dx कंटेन करूची ताको हम गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन बोली कहउचो आना में एग्जांपल पिले मान नबा तो मने करा जो मु कहले d स्क्वायर y by dx स्क्वायर इज इक्वल टू 0 या पिले माने गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन की यस फर्स्ट कथा पिले माने या गोटे होची इक्वेशन कंटेनिंग dy by dx को सारे त तो dy by dx नो एटा d स्क्वायर y by dx स्क्वायर पिले माने d स्क्वायर y by dx स्क्वायर आले एटा को सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव हम पढी चंती तो इट इज अ डेरिवेटिव इट इज आल्सो ए डेरिवेटिव या मध्ये होची गोटे डेरिवेटिव ऑर्डर थे हमर पिले माने किछ मतलब नाही आ परे हम से ऑर्डर ऊपर आलोचना करबा पढीबा डिस्कशन करबा कला एटा पिले माने होची कोन ना इट इज आल्सो ए डिफरेंशियल इक्वेशन ये मध्ये पिले माने होची डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर अनदर एग्जांपल जदि पिले माने मु नेबी तो मने करा जो x dy plus y dx is equal to 0 यहा पिले माने गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन की यस या मध्ये पिले माने गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन तो देखो पिले माने जो dy dx एठी एवं सेठी लिखाइ छन जदि हम दो सजाड दबा x dy is equal to minus y dx इंप्लाई दैट dy by dx is equal to minus y by x पिले माने देखिलो या गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन नाही यस इट इज आल्सो पिले माने डिफरेंशियल इक्वेशन तो सिंपली पिले माने हमें जानिले पूरा सिंपली हमें जानिले कि गोटे इक्वेशन जोटा इन्वॉल्व करितबो डेरिवेटिव ताको हमें डिफरेंशियल इक्वेशन कहबा जे कोन से इक्वेशन ने हमर जदि डेरिवेटिव थिबो हमें ताको पिले माने गोटे कोन कहबा डिफरेंशियल इक्वेशन बोली कहबा तो एटा थिला पिले माने डिफरेंशियल इक्वेशन रो डेफिनेशन एबे पिले माने इंपोर्टेंट पॉइंट ऊपर को मु जाउची ऑर्डर ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन ऑर्डर ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन पिले माने ऑर्डर ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन नो मु ऑर्डर कहले पिले माने कोन बुझिबे कि वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट जोथरे पिले माने ऑर्डर एवं तापर मु तो मानु पढेबी डिग्री एवं से ऑर्डर डिग्री ऊपर एग्जाम रे गोटे मार्क क्वेश्चन निश्चिंत 100% पिले माने से भला बुझो द ऑर्डर ऑफ द ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इज द हाईएस्ट हाईएस्ट ऑर्डर इज द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव ऑकरिंग occurring in the differential equation कोन कहला पिले माने कहला ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन नो ऑर्डर कहिले कहला हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कोन कहला हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव पिले माने एटा ही होची पॉइंट हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव occurring in the differential equation कला जो डिफरेंशियल इक्वेशन नो आमे सेति की ऑर्डर कहिबा तो जोटा तार डेरिवेटिव रो हाईएस्ट ऑर्डर हेतिबो फॉर एग्जांपल पिले माने मने करा जा गोटी मु एग्जांपल रहउची तो फर्स्ट क्वेश्चन पिले माने आई के मु जाउची तो इथि बर्तन लिखाई छी dy by dx + sin x = 0 या पिले माने गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन जदि या गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन रा आर ऑर्डर केते जदि मु जानिया पई चाहिबी ऑर्डर हो जी पिले माने केते ना निश्चित भाव रे मु कहिबी ये डेरिवेटिव रो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव अर्थ ये डेरिवेटिव रो ऑर्डर केते ना पिले माने हमें जानि चंती dy / dx हो जी फर्स्ट ऑर्डर d स्क्वायर y / dx स्क्वायर हो जी सेकंड ऑर्डर dqy / dx स्क्वायर हो जी थर्ड ऑर्डर एंड सो ऑन डेरिवेटिव गुडी को पिले माने ऑर्डर आ गोटे कथा मु कहि रखिया पई चाहे सेतो बळे गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन नो ऑर्डरटा बढ़िबो जेतल ता डिफरेंशिएट हो पिले माने विदाउट डिफरेंशिएट ऑर्डर जहा थिबो हम तो जेते सॉल्व करले भी तार ऑर्डर आदम बढ़िबो नै हम तो जेते थरो डिफरेंशिएट करिबा ता ऑर्डरटा ठीक प्रत्येक थरो को थरो गोटे गोटे बढ़ी बढ़ी चलिबो
तो वर्तमान आम को जो क्वेश्चन टी देखा क्लीयरली पे अर्डर टा के डिफरसल इक्वेशन अर्डर के डिफरसल इक्वेशन अर्डर पे वाने ये डिफरसल इक्वेशन हाएस्ट अर्डर हूँ वन सो अर्डर अफ द डिफरसल इक्वेशन पे वन। सेकेंड क्वेश्चन पे जी लक्ष्य कर कहला अर्डर पे हूँ कहला अर्डर बर्तमान जी केवल गोटे डीवाई बाय डीएक्स अच्छी तार अर्डर हूँ टू अर्थात डिफरसल इक्वेशन हाएस्ट अर्डर हूँ टू ताने बर्तमान अर्डर आम लिखे टू। थर्ड क्वेश्चन पे जी अलरेडी मुझे सल्व कर लिखी तुम जापार थर्ड क्वेश्चन अर्डर हूँ पे अर्डर हूँ पे वन एठी बर्तमान मुझे एग्जाम्पल पे नेबी टे अधिक एग्जाम्पल फास्ट कहला पे डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर प्लस डी वाई बाय डी एक्स रो होल क्यूब इज इक्वल टू साइन एक्स। सेकेंड एग्जाम्पल पे गोटे मुझे नेबी कहला एक्स डी वाई बाय डी एक्स प्लस डी स्क्वायर वाई बाय बा डी क्यू वाई बाय डी एक्स क्यू प्लस एक्स साइन वाई इज इक्वल टू पिले माने होची जीरो। तो ए दुटा क्वेश्चन रे पिले माने जदि आमे अर्डर ऊपर को जिबा आर अर्डर टा केते जदि आमे जानिबा पई चाहिबा तो पिले माने वर्तमान कथा होची लक्ष्य करो कला अर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इज द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव अकरिंग इन द डिफरेंशियल इक्वेशन अर्थ हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव अर्थात डेरिवेटिव रो जोटा हाईएस्ट ऑर्डर हेतिबो जो डेरिवेटिव मानन करो जोटा हाईएस्ट ऑर्डर हेतिबो ता हाउ से डिफरेंशियल इक्वेशन ऑर्डर मन ये उठा हो जी डेरिवेटिव आ ऑर्डर केते ना ऑर्डर हो जी 2 मन आ ऑर्डर केते ना ऑर्डर हो जी 1 पिले मान ऑर्डर टा इठे था एठी नुए कि तीन भूल लेखिबो नाही तीनटा कोन मु तुमको आ पर कहबी डिग्री बोली। तो वर्तमान पिले माने एटा होची केते ऑर्डर ना एटा होची ऑर्डर 2 आर पिले माने ऑर्डर केते ना ऑर्डर होची 1 तो आर ऑर्डर होची 2 आर ऑर्डर होची 1 तो हाईएस्ट ऑर्डर केते आइला ना 2 सो 2 इज द ऑर्डर ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन। तो सेकंड क्वेश्चन की पिले माने मु जाउची सेकंड क्वेश्चन मते कोन कहिची कोला ऑर्डर केते पचाइछि सो ऑर्डर जदि मु काढिबि इथि बर्तन देखो गोटे डीवाई बाय डीएक्स अछि आर ऑर्डर केते ना 1 पिले मान देखो डी एवं वाई भितरे जोटा थिबो सेटा होच ऑर्डर तो केते अछि ना 1 कोला डी आ वाई भितरे जोटा थिबो सेटा होच ऑर्डर केते अछि ना 3 आउ इथि डीवाई बाय डीएक्स किछि टर्म नै जत्ते थिबो समस्तक ऑर्डर देखिबा जहार हाईएस्ट ऑर्डर हेतिबो स्या हबो से डिफरेंशियल इक्वेशन रो ऑर्डर। तो बर्तन पिले मान लक्ष्य करो इथि जदि हम ऑर्डर देखु छन केते अछि ना 3 सो निश्चित भाव ए डिफरेंशियल इक्वेशन पिले माने ऑर्डर केते आसीबो ना ऑर्डर होजी 3। तो आमे आउरी बहुत क्वेश्चन करिबा आ ऑर्डर उपरे करिबा डिग्री उपरे करिबा वर्तमान पिले माने मुजिबी डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन कहले आमे कोन बुझिबा प्लीज पॉज द वीडियो टू नोट इट डाउन। वर्तमान पे आम जा डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन वेरी वेरी इंपोर्टेंट पॉइंट हूँ पे डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन। तो गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन ऑर्डर आम जानले डिग्री कहले कौन बुझा कहला तो डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन पे कौन कही आमको कहला तो डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन डिग्री इज द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इज द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव दिस इज द मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट का डिग्री ऑफ ए डिफरेंशियल इक्वेशन इज द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव अर्थ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव रो पावर टा जति कि थिबो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव रो पावर टा जति कि थिबो ता हबो डिग्री ऑफ द डिफरेंशियल इक्वेशन कला व्हेन डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स आर मेड फ्री फ्रॉम रैडिकल्स रैडिकल्स पिले माने रूट ऑफ ए नंबर रैडिकल्स पिले माने हमें कहां कहता हो रैडिकल्स टा होची रूट ऑफ ए नंबर मतलब रैडिकल्स एंड फ्रैक्शंस कौन पिले मान ता अर्थ पिले माने dy by dx ऊपरे कोनोसी रैडिकल रहिबो नाही अर्थ dy by dx रो पावर 1 by 2 dy by dx रो पावर 1 by 3
dy by dx ର ପାୱାର 2 by 3 ତା ଅର୍ଥ କହିବା ପାଇଁ ଗଲେ ପିଲେ ମାନେ ଏ ଟାଇପର ଜିନିଷ ଗୁଡିକ dy by dx ଉପରେ ରହିବ ନାହିଁ ଏବଂ dy by dx ଉପରେ ସବୁବେଳେ ତମର ଗୋଟିଏ ଇଣ୍ଟିଜର ହିଁ ରହୁଛି ବା ନ୍ୟାଚୁରାଲ ନମ୍ବର ହିଁ ରହୁଛି ଠିକ ଅଛି ତ ରେଡିକାଲ ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ସ ଫ୍ରାକ୍ସନ୍ସ ମିନ୍ସ dy by dx ଅର୍ ନେଭର ଇନ डिनोमिनेटर जेतर पिले माने हमें काडू चंती डिग्री dy / dx केबे भी डिनोमिनेटर रहिबो नाही तो जीवा पिले माने एग्जांपल को हमें डिस्कशन करिया पई एते दी टाइम्स जानले पिले माने कोला डिग्री काढिया पई हेले कोला जारो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव अर्थात डिफरेंशियल इक्वेशन नो ऑर्डर जति केइतिबो जो टर्मटा ऑर्डर हेइतिबो तार पावरटा होची डिग्री एवं जेतो बळे dy / dx रो कोनसे रेडिकल नथिबो ना dy / dx हमरो डिनोमिनेटर नथिबो बा फ्रैक्शन नथिबो सेतो जे हम पिले माने डिग्री डिटरमाइन करि पारिया फॉर एग्जांपल कला हम सो डिग्री वर्तन पिले काढू चंती कला d स्क्वायर y / dx स्क्वायर प्लस 2xy इज इक्वल टू हमरो उची dq y / dx क्यूब एतिकरो पिले माने होल स्क्वायर कर दउची ये पिले माने होची गोटे क्वेश्चन सेकंड क्वेश्चन के पिले माने मु जाउची कला x dy by dx प्लस y by अमर होची dy by dx रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू अगेन पिले माने मु अगेन लिखुची dy by होची dx dy by dx तो वर्तमान पिले माने यति की रो पावर 1 by 2 तो वर्तमान पिले मान जीबा मु थर्ड क्वेश्चन की जाउची थर्ड क्वेश्चन पिले माने x dy plus y dx is equal to हमर पिले मान होची माने कर 0 तो ठीक अछि वर्तमान हमें तीनटा क्वेश्चन न काढिबा ऑर्डर डिग्री उभय काढिबा प्रथम डिग्री मु आज पिले माने काढूची कला डिग्री आर पिले माने फर्स्ट क्वेश्चन नो डिग्रीटा केते आसीबो त कोन कहिची कला प्रथम कथा के देखो डी कोनोसी dy / dx टर्म उपरे ए टाइप रो टर्म सब नाही तो पावर नाही तो रेडिकल नाही तो आको फास्ट चेक करिया पई पड़िबो कोनोसी dy / dx टर्म रे हमरो पावर टा 1 / 2 2 / 3 1 / 3 ए टाइप रो रेडिकल नाही तो ना द्वितीय पॉइंट देखिया पई पड़िबो dy / dx टुडी को समस्त न्यूमरेटर अछंत डिनोमिनेटर नाहंती हां समस्त न्यूमरेटर अछंती के डिनोमिनेटर नाहंती तले एबे पिले माने हमें देखिबा द पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कला हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिविटी कहारो कला आर ऑर्डर होची पिले माने 3 हाईएस्ट ऑर्डर आर होची 2 कला जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव रो पावर आर पिले माने पावर केतो होची देखिलो ना पावर होची 1 सो डिग्री पिले माने निहाती हमको आसीबो केते ना डिग्री होची 1 केबे पिले माने ए भूल करिवनी कि आर होची बुद्धे हाईएस्ट पावर एटा डिग्री जो ना जो टर्म रा में ऑर्डर काढी थाउ ठीक तार पावर टा होची डिग्री देखो पिले माने ऑर्डर केते आसीबो निया के बराबर पिले माने ऑर्डर आसीबो हमकु 3 ऑर्डर जदि 3 आसो तार पावर टा होची केते 1 सेटा ही होची हमरो डिग्री हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कारो ना पावर ऑफ द हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव occurring in the differential equation when the differential equation by differential coefficient are made free from radicals and fractions to bartan jodi ame second part ko pile man jiba second part odi ko bhari gondogoliya paristhiti ra achi to amaku pratham kotha ke solve kariya pai padibo ei jo power ta 1 by 2 achi sepadu ko mu pathai deli pile man squaring on the both side hela ex dy by hochi dx plus y dy by dx रो होची होल स्क्वायर इज इक्वल टू dy by dx रो होल स्क्वायर मु कहि छी पिले माने हमें जते गोटी डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करले त ऑर्डर केबे बढी बनी बर डिग्री बढीबो ऑर्डर टा सेतोड़ बढीबो जेतो बेला हम गोटी डिफरेंशियल इक्वेशन टा को डिफरेंशिएट करिवा बा जेतो डेरिवेटिव हमें काढिवा जे कि सेतो बेला तार बढीबो पिले माने कोन ना ऑर्डर तो ए जो वर्तमान हमें डिफरेंशियल इक्वेशन पिले माने पाइले आको आहुरी सॉल्व करिया पई पड़िबो कारण इथि dy / dx डिनोमिनेटर रे अछि डिग्री काढ्या पय हेले हमको इथु डिनोमिनेटर हटिया पय पडिवो सो पिले माने एलसीएम नै गली मोर एटा थिला गोटी dy / dx
इठी दीटा डिओडेक्स ऐसी गुणा ही गला ला तीन टा डिओडेक्स प्लस वाई होल डिवाइडेड बाय डीवाई बाय डीएक्स रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू डीवाई बाय डीएक्स रो पिले माने होची केते होल स्क्वायर मु आउटी के पिले माने गोटे जिंस करि दउ छी तो मानन को तो एठी माने करा जो पिले माने डी स्क्वायर खाली डीवाई बाय डीएक्स होची मु आपको स्क्वायर कर दउ छी तो वर्तमान स्क्वायर पिले माने कर देले हमको मिलला केते ना ए फलाफल वर्तमान मिले छी तो जति वर्तमान मु सॉरी स्क्वायर कर देले पिले माने ठीक थाबो हमर एटा स्क्वायर करिवार किछ आवश्यक नै थाबो हमर स्क्वायर कर लेटा मल्टीप्लाई हेई पाइबो नै हां जहा क्वेश्चन अछि मु पिले माने शेयर रखु छी। अच्छा वर्तमान पिले माने केते आसीला ना जति मु आपको मल्टीप्लाई आ सहित करिवि तो निहाति भाबर मते सॉल्व हेगी मिलला x dy बाय dx रो होल क्यूब प्लस वाई इज इक्वल टू एटा ता सहित मल्टीप्लाई हे गले dy by dx होल टू दी पावर हो जी पिले माने 4। एबे पिले मान देखो हमर ऑलरेडी पढे ला स्टैंडर्ड फॉर्म को जो कि डिग्री काला बेले कहा जाय थाए dy by dx टा को हमें पॉलिनोमियल फॉर्म रे लिखि परिबा लिखिला पर मध्ये डिग्री कढा जाय परिबो। तो पिले मान लक्ष्य करो जेतो बेले हमें देखिले कोनोसी dy by dx रो पावर हमको रेडिकल्स नाही एवं कोनोसी dy by dx मध्ये डिनोमिनेटर नाही एबे पिले माने हमार ऑर्डर काढ़ी परिबा डिग्री काढ़ी परिबा पिले माने लक्ष्य करो इठी ऑर्डर 1 इठी भी ऑर्डर 1 आउ तो डेरिवेटिव नाही दि जंग ऑर्डर होछ समान तो ऑर्डर निश्चित भाव रे पिले माने इठी हम बासी गला 1 टा डिग्री कार हम कंसीडर पिले माने करिबा ना ऑर्डर पिले माने होछ 1 डिग्री कार कंसीडर करिबा ना एबे जहां अधिका पावर टा थिबो ताको हम डिग्री बोली कंसीडर करिबा क्लियरली पिले मान तुम जानि पर्थिबो डिग्री होची पिले माने हमर केते ना 4 तो ऑर्डर होची 1 डिग्री होची 4। एबे पिले मान जदि हमें थर्ड आइ कि जेबा कलाटा dy / dx अर्थ डिफरेंशियल इक्वेशन आकार ए हम को देखा जाउ नै जदि हमें तार स्टैंडर्ड फॉर्म कनिबा x dy माइनस y dx इंप्लाई दैट dy / dx इज इक्वल टू माइनस y / होची x। तो पिले माने एठी वर्तमान ऑर्डर केते एवं डिग्री केते जदि पचरा जाए सो इटी ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म अछि ऑर्डर पिले माने हमें कहि परिबा होची 1 एवं डिग्री पिले माने हमें कहि परिबा डिग्री मध्ये होची 1 ठीक अछि। तो पिले माने आजर थिला हमर ई डिफरेंशियल इक्वेशन एवं ऑर्डर एवं डिग्री उपरे डिटेल डिस्कशन एवं ऑर्डर एवं डिग्री उपरे जो वेराइटी टाइप्स ऑफ क्वेश्चन सब आसन आउरो दे क्वेश्चन करिबा चारि प्रकार क्वेश्चन पिले माने ऑर्डर डिग्री ऊपर सर्वाधिक आसी परबो सब प्रत्येक डे गोटे गोटे मु डिस्कशन करबि स्टेप टू स्टेप। तो वर्तमान इज द मोर क्वेश्चन के हमें जीबा सो प्लीज पॉज द वीडियो टू नोट इट आउट। पिले माने किछ एग्जांपल हमें लिखि चंती जो क्वेश्चन मानंकर ऑर्डर एवं डिग्री एबे हमें काढिया पिले माने तो लक्ष्य करो फर्स्ट इक्वेशन ऑलरेडी हम जे स्टैंडर्ड फॉर्म को पिले माने आनिबा फर्स्ट इक्वेशन हमको आसीबो तमोर होची केते ना dy by dx dy by तमोर होची पिले मान dx इज इक्वल टू माइनस x by y। तो क्लियरली पिले मान तमे जानि पर्थिबा ऑर्डर केते डिग्री केते यस ऑर्डर होची पिले माने 1 एवं डिग्री मध्ये पिले माने होची तमोर 1। सेकंड क्वेश्चन पिले मान जीबा ऑर्डर 1 डिग्री 1। थर्ड क्वेश्चन पिले मान जीबा तो वर्तमान देखो ये डेरिवेटिव रो हाईएस्ट ऑर्डर केते ये डेरिवेटिव रो हाईएस्ट ऑर्डर केते तो डिफरेंशियल इक्वेशन ऑर्डर केते पिले माने आसीबो ना यस ऑर्डर होची पिले माने 1। डिग्री केते ना जो टर्म में हाईएस्ट ऑर्डर मिले तार पावर टा होची पिले माने डिग्री तार पावर टा केते होची ना डिग्री होची पिले माने हमकू सॉरी ऑर्डर होची पिले माने 2 डिग्री होची पिले माने 1 तार पावर टा पिले माने केते आसीबो ना 1। तो ये क्वेश्चन के पिले मान जो जीबा निहाती अगर तुम देखी पाउ तो पिले माने ऑर्डर होउछि केते देखो पिले माने हाईएस्ट ऑर्डर इठी वर्तन होउछि n इठी पिले माने होउछि 1 सो ऑर्डर पिले माने हला n डिग्री होउछि r पावर होउछि पिले माने केते ना 1। तो इठी के पिले मान जीबा तो ऑर्डर होउछि 1 डिग्री होउछि पिले माने सॉरी 2 डिग्री होउछि पिले माने 2। तो एठी के पिले मान जो जीबा ऑर्डर होउची हमरो केते ना ऑर्डर होउची 3
कारण इटि बर्तमान देख जो अर्डर टा अच्छी ये टर्म अर्डर है थ्री ये टर्म अर्डर है वन सो डिफरेंशियल इक्वेशन अर्डर हम हाइस्ट अर्डर डेरिवेटिव तो हाइस्ट अर्डर डेरिवेटिव थ्री सो अर्डर है थ्री डिग्री के हाइस्ट अर्डर डेरिवेटिव पावर इज द पावर अफ द हाइस्ट अर्डर डेरिवेटिव कारण डिग्री काढ़ापी कौन डीवैक्स टर्म उपर पे रेडिकल्स ना एमाने डिनोमिनेटर फ्रैक्शन ने नहांती सो क्लियरली आम तार डिग्री एका थर तार पावर कहीदेपर डिग्री हूँ पे वन एवं भि डबल आई क्वेश्चन की पे तो भि डबल आई क्वेश्चन टी भल भाव लक्ष्य कर सी पे वन प्लस डीवाई बाय डीएक्स रूट टू ओवर अच्छी तो अर्डर ठीक अच्छे काढ़ीपर पे अर्डर किसी आमको रूट ओवर था कि रेडिकल था कि फ्राक्शन था जहाँ भी था कि असुविधा ना कारण आम को समाधान बेले अर्डर कौन सी परिवर्तन हुए ना डिग्री चेंजेस हुए बट अर्डर चेंजेस सेत हम जितेबाला आम डिफर सेट करवा तो बर्तमान आम जो सर्व पर्या पे अर्डर आम क्लीअरली कहीदेपर अर्डर हूँ पे टू तो डिग्री डिफाइन करने डिग्री काढ़ापी हेल्ले तो एपट जो रुट ओवरटा अच्छे आम काढ़ापी पड़ो कारण ये जो डीवाई बाय डीएक्स टर्मटा अच्छी एटा वन बाय टू बा रेडिकल्स पे अच्छे रेडिकल आम डिग्री डिफाइन करना सो स्क्वायरिंग जो पे करदे डी स्क्वायर वाई बाय डी एक्स स्क्वायर होल स्क्वायर वन प्लस डीवाई बाय डीएक्स ये पे देख सब डीवाई बाय डीएक्स टर्म उपरू आम पड़ेगला कौन ना रुटा हटिगला रेडिकल हटिगला डीवाई बाय डीएक्स पे डिनोमिनेटर ना सो एवं बर्तमान अर्डर के डिग्री के डिग्री हूँ के बर्तमान देख जो डेरिवेटिव अर्डर आम लिखी तार पावर टा सो आर अर्डर लिखी पे दुई पावर दुई सो डिग्री दुई तो भि थर्ड आई क्वेश्चन जो जी भी थर्ड क्वेश्चन ठीक अच्छे आर अर्डर टा पे आम काढ़ी अर्डर क्लीअरली आमको देखा अर्डर हूँ वन किंतु डिग्री डिफाइन करना कारण डीवाई बाय डीएक्स आम डिनोमिनेटर अच्छी डिनोमिनेटर रही पार ना समाधान जो करवा पे इम्प्लाय दैट डीवाई बाय डीएक्स इज इक्वल टू तुम लॉस आग हूँ पे डीवाई बाय डीएक्स एटा आसला एक्स डीवाई बाय डीएक्स प्लस होची वाई इम्प्लाय दैट एटा सहित मल्टीप्लाई हो गले डीवाई बाय डीएक्स होल स्क्वायर इज इक्वल टू एक्स डीवाई बाय डीएक्स प्लस होची वाई ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन टी पे आम पाइले तो आर एवं आम अर्डर एवं डिग्री लिखिपर जार अर्डर हूँ पे वन एवं डिग्री हूँ पे के बर्तमान आर अर्डर हूँ वन आर मध्य पे अर्डर हूँ वन अर्डर तो सामान अच्छे अर्डर तो आम वन डिग्री एवं दुई जन देखा जार हाएस्ट पावर थी आम डिग्री बोली कनसीडर करवा सो डिग्री पे आमको टू जब डिग्री सामान था सो डिग्री से ही रोक ठीक अच्छे पे यहाँ थी आम नॉर्मल डिफरेंशियल इक्वेशन आम अर्डर एवं डिग्री काढ़ा सो प्लीज पॉज द वीडियो टू नोट इट पे बर्तमान मुझे जो टाइप क्वेश्चन गुड़िक लिखी से टाइप क्वेश्चन हुए तो तुम एलिमेंट्स ऑफ मैथमेटिक्स बहुत ना कि तुम बेले बेले परीक्षा एक मार्किया क्वेश्चन पकाउची मात्र दुई मिनिट समय बुझीपर एवं एंट्रान्स रिलेटेड क्वेश्चन आसूची जे मेन जे एडवांस आई आई टी सब टाइप क्वेश्चन पचारूँ बेले बेले परीक्षा सी एच एस सी टाइप क्वेश्चन तुमको पकाउची जोटा तुमको चैप्टर कंप्लीट पर क्वेश्चन गुड़िक देखेदेवि तो कौन बर्तमान पे घटनाटा कहला पे इम्पोर्टेंट नोटिस गोटे नोटिस पे लिखिदेवि कहला इफ द डिफरेंशियल इक्वेशन इनवॉल्विंग वन और मोर टर्म्स ऑफ द फॉर्म कहला जदि गोटे डिफरेंशियल इक्वेशन भितर एई टाइप रो फॉर्म सब थिबो अर्थ ई टू द पावर डीवाई बाय डीएक्स लॉग ऑफ डीवाई बाय डीएक्स लॉग ऑफ डी स्क्वायर बाय डीएक्स स्क्वायर साइन ऑफ डीवाई बाय डीएक्स कॉस ऑफ डीवाई बाय डीएक्स एटसेट्रा माने आहुरी बे टाइप रो टर्म जो थिबो ताले सेटी पिले माने हमे डिग्री इज नॉट डिफाइंड डिग्री पिले माने हमे डिफाइन करि परिबा नै पूरा सिंपली पिले माने पूरा बुझै दउची पूरा ओडिया रे गोटिए पॉइंट रे कहि एकाथर बुझि जिवो कहला जदि कोनोसी डीवाई बाय डीएक्स टा को हमे सबु बेले एकुटिया रखि पारुथिबा ताले से जगह रे पिले माने डिग्री डिफाइन जदि कोनोसी डीवाई बाय डीएक्स कोनोसी कहा द्वारा जदि आबद्ध हेकि थिबो
बा का द्वारा जदि लागे कि थिबो आमे चाहिले भी डिओडेक्स को अलगा करि परिबा नाही तो सेतो बळे डिग्री नॉट डिफाइंड कोन पिले माने मु ओडिया टर्म ता कहि एउठा में बुझिबा तो पिले वर्तमान कथा हो देखो मु कोन कहली डीवाई बाय डीएक्स ता को जदि आमे एकुटिया करि परिबा कोन डीवाई बाय डीएक्स को जदि आमे एकुटिया करि परिबा से जगह डिग्री डिफाइंड होबो न डिग्री डिफाइंड हे परिबो नाही पिले मान देखो इठी हम को cos dy by dx हम को अछि एटा पिले माने फ्री अछि किछ असुविधा नाही एटा आराम से फाकर बुलु छी आकु हम चाहे एपुग नै परि एपुग नै परिबा किंतु मते को हो cos एवं ए dy by dx ता को मंगा करी dy dx को एकुटिया करि परिबी कि जेमि तुम पिले मान चेष्टा करो जे तुम चाहिबो d स्क्वायर y by dx स्क्वायर रो होल स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस cos dy by dx जत्ते चेष्टा आमे करले भी पिले माने cos ता को तो एपुड को पटे एपुड d स्क्वायर y / dx स्क्वायर cos भीतर रही जीवो तो वर्तमान कथा होची आमु को सब dy / dx टर्म उड को फ्री मूव करि पारु किबे त माने dy / dx ता इठे cos संगे गेन जे कि रहउची तो ताको आमे अलगा करि परना थी तो इठे dy / dx हमर पिले माने कोन होची ना इठे जो डेरिवेटिव सेकंड डेरिवेटिव ता पिले माने सेपरेट होची एकुटिया होची ठीक होची जति इठु कॉस आसिया फळ रे एटा फ्री हे पारु जि ताला में पिले माने डिग्री ता डिफाइन करि पाथांते सो ए केस परे ओनली ऑर्डर डिफाइन ऑर्डर ता केवल पिले माने हम लिखि परबा बट डिग्री नॉट डिफाइन ऑर्डर होउ जि पिले माने कते ना सही जिंस हम को लिखिबा ऑर्डर होउ जि हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव देखो ऑर्डर होउ जि 2 डिग्री नॉट डिफाइंड डिग्री नॉट डिफाइंड सेकंड क्वेश्चन के पिले मान जदी मु जीबी सेकंड क्वेश्चन संपूर्ण मु चेष्टा करले जो e टू द पावर dy / dx होची अलगा करिया पे चेष्टा करले मु कोले नै एटा एपुडू पळे आसीबो एवं एटा सेपुडू गल जदी ln होची ln ऑफ एतक रही जो जा भीतर हमर dqy / dx स्थु रही जो कोन पिले माने मु कहि मु कहि जदी मु कहिबी कि ए जो टर्म टा मको अछि e टू द पावर dy / dx इज इक्वल टू मु कहि सेपुडू पठेबा तो माइनस डी क्यू वाई बाय डी एक्स क्यू माइनस वाई स्क्वायर पिले माने वर्तमान जदि मु उभय पटर लॉन नेबी तो इटा ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जीवो सो हमर हे जीवो डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल टू लॉन ऑफ माइनस डी क्यू वाई बाय डी एक्स क्यू माइनस हो जी वाई स्क्वायर तो ये पुटु जतळ हम इटा को हटेले से पटर लॉन भीतर जे डेरिवेटिव टा रही गला जो डी वाई बाय डी एक्स टर्म टोटली फ्री हे परुनी सब डीवाई बाय डीएक्स टर्म जदि फ्री रहि परुतिबे त से जगह पिले मान डिग्री डिफाइंड होबो अदरवाइज डिग्री नॉट डिफाइंड बट ऑर्डर डिफाइंड तो इठे हम कोनो प्रकार अलगा करि परु नांति तेनु करे इठे निश्चित भाव रे पिले मान हम केते आसीबो ना इठे पिले मान ऑर्डर हम को मिलिबो ए जगह रे ऑर्डर होची 3 डिग्री डिग्री पिले मान होची नॉट डिफाइंड डिग्री नॉट डिफाइंड थर्ड क्वेश्चन की पिले माने बुझबी तो थर्ड क्वेश्चन हो जी पिले माने केते ना थर्ड क्वेश्चन जदी मु चिंता कलिया को अलगा करिया पाई कला e टू द पावर dy / dx इज इक्वल टू x कला इटा सेपुड पड़ जाउ कला dy / dx इज इक्वल टू इटा सेपुड पड़ गेले ln x हि जीवो कला पिले मान देखिलो जो dy / dx इटि थिला हम को अलगा करि पारु पिले ताको सॉल्विंग कला परे अलगा कर देले वर्तमान कोनोसी ए टाइप रो टर्म हम पाखरे अवेलेबल बाय तो ए जगह ऑर्डर डिफाइंड एवं डिग्री डिफाइंड पिले माने ता अर्थ न हो कि गोटिए बड़ा टर्म रही गले आमे लेखि दवा डिग्री नॉट डिफाइंड ताको पिले माने हम सॉल्व करबा पाई चेष्टा करबा ड्यू एबिलिटीज को सेपरेट करबा पाई फ्री करबा पाई फ्री मूव करबा पाई जदि हम सक्सेस हले सो बोथ ऑर्डर एंड डिग्री आर डिफाइंड जदि हम सक्सेस हे परु नांति सो ओनली ऑर्डर डिफाइंड बट डिग्री नॉट डिफाइंड तो ए जगह पिले माने ऑर्डर होउ छी केते ए जगह पिले माने हम ऑर्डर पाइ गेले 1 एवं डिग्री मध्य पिले माने इठे होउ छी डिफाइन जोठी डिग्री होउ छी पिले माने 1 ठीक अछि पिले माने एटा थिला हमर ऑर्डर एवं डिग्री ऊपर आजिर क्लास फर्स्ट क्लास टी जदि मु एक्सरसाइज ऊपर को जेबी पिले माने निहाती परीक्षा रे गोटे क्वेश्चन तमरो गारंटी ऑर्डर डिग्री ऊपर पिले माने पढिबो मुख्य कांसेप्ट तमरो होउ छी डिफरेंशियल इक्वेशन रो ऑर्डर एवं डिग्री तो वर्तमान पिले माने एक्सरसाइज 11 ए रो
एक नंबर कहला डिटरमाइन द ऑर्डर एंड डिग्री ऑफ ईच ऑफ द फॉलोइंग डिफरेंशियल इक्वेशन कहला सबुतक डिफरेंशियल इक्वेशन पिले माने हम ऑर्डर एवं डिग्री काढ़ा तो गोटे क्वेश्चन पिले माने मु वीआई क्वेश्चन उपरको जाऊची जो वीआई क्वेश्चन टी पिले माने हमको देची कोन एवं केमती कोन करबा से गोटे वीआई क्वेश्चन के पिले माने तुम मानक सहित डिस्कशन करूची तो आउ रिमेनिंग क्वेश्चन तुम सब पिले माने करि परिबो मु जीबी डिस्कशन आकार को कला वीआई कला डीवाई बाय डीटी बाय वाई प्लस डीवाई बाय डीटी इज इक्वल टू वाईटी बाय डीवाई बाय डीटी कला आर पचार छि पिले माने ऑर्डर एवं डिग्री काढिबा ऑर्डर तो काढि देबा किछ असुविधा नै किंतु डिग्री काढिया पहिले हमर डेफिनेशन कहउची कोनोसी डीवाई बाय डीएक्स डीवाई बाय डीटी ए टर्म गुडी को डिनोमिनेटर रही परिबो नै तो निहाती आपर जदि पिले में हटेबा क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मु कर दउची सॉल्व बर्तन पिले माने कली कले डीवाई बाय डीटी इंट्रो होल स्क्वायर एटा पिले माने आ सहित मल्टीप्लाई हैला कला वाईटी इनटू वाई प्लस डीवाई बाय डीटी सो इज इक्वल टू वाई स्क्वायर टी प्लस वाईटी डीवाई बाय डीटी तो एबे पिले माने आमे ऑर्डर डिग्री काढिबार किछ असुविधा नै एबे आमे निहाती भाबर ऑर्डर एवं डिग्री पिले माने काढि परिबा तो बर्तमान लक्ष्य कर एटा होची वाईटी तो बर्तमान देखो पिले माने आर ऑर्डर होची केते ऑर्डर होची पिले माने इठी डीवाई बाय डीटी होची इठी मध्ये डीवाई डीटी होची जोटी बर्तमान होची को ऑर्डर होची बोथ आर 1 सो ऑर्डर हला 1 डिग्री होची पिले माने केते ना डिग्री पिले माने बर्तमान कथा होची आर 1 कहा हाईएस्ट पावर होची ना आर हाईएस्ट पावर होची 2 सो डिग्री हला पिले माने आजिर थिला पिले माने ऑर्डर एवं डिग्री ऊपर डिस्कशन मो ऑर्डर एवं डिग्री सिंपल डिफरेंशियल इक्वेशन मानकर केमिते कढावे ता कहिली एवं को मानकर डिग्री डिफाइंड कढाई परबो नाही को कोडी का टर्म जदि रिलेटेड थिबो तो ता दर ऑर्डर डिग्री केमिते कढिया से टाइप रे मध्ये किछि क्वेश्चन पिले माने मो डिस्कशन करै छी एवं मो आगु गोधिया क्वेश्चन देबी मध्ये करैबा पई आउरी प्रैक्टिस पई पिले माने तो आउ दीटा टाइप रो डिफरेंशियल इक्वेशन ता सॉल्यूशन नु केमिति ऑर्डर डिग्री पिले माने आमे काढिबा एवं ऑर्डर डिग्री भीतर रिलेशन गुडी को केमिति काढिया मध्ये मु ताको नेक्स्ट आगु को पढ़ेबी सो एक नंबर पिले माने मु तो मानु को सब दउची करबा पाई तमे सब एक नंबर प्रत्येक टी जिंस करतो प्रत्येक टी क्वेश्चन करतो जदी कि क्षेत्रे डाउट थाए जदी कोनो जिंस बुझी न होइता असुविधा थाए निहाती आवर पिले माने मते कमेंट सेशन जणइबो मु तुमको जोगाजोग करिके तुम प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करिया पाई पिले माने चेष्टा करबी तो पिले माने वीडियो गुड़ी को देखला बेले तो काइंडली तो वीडियो गुड़ी को केही डाउनलोड करी पढ़िया पई चेष्टा करंतु नाही सब बेले ऑनलाइन रही पढ़िया पई चेष्टा करंतु जहा फल रे हमर मध्य चैनल टा टिके ग्रो करिवो एवं जो माने वीडियो देखुचो सब निहाती आवर पिले माने सब्सक्राइब करी थैंक यू।